सोचिए, सुबह के 4 बजे हैं, अंधेरा है, सन्नाटा है और हम निकल पड़े हैं एक ऐसी जगह जहां पहुंचकर आप बादलों के बीच खो जाएंगे। दोस्तों, स्वागत है इस सफर में। ये कोई आम राइड नहीं है। आज हम गोवा से निकल रहे हैं अंबोली घाट की ओर, एक ऐसी जगह जो अपनी खूबसूरती और रहस्यमयी वादियों के लिए जानी जाती है। सुबह सुबह बाइक पर निकलना आसान नहीं था। नींद भी थी और ठंडी हवा भी काट रही थी। लेकिन एडवेंचर का मजा ही तभी है जब थोड़ा पागलपन हो, है ना? जैसे जैसे हम गोवा से दूर जाते हैं, सड़कें और भी सुनसान होती जा रही हैं।
फाटला तोडले चालू तो रे सगळं थोडा मी अडकी राहिले. अरे तो उशी रोड खाला असा ना. ए आम्ही उरतेले चल चल बेगीन या. मला काय ती खबर ना. हो काढ मरे आयडी ने काढून मरे. हो बरोबर. दूसरी बात करूँ बेबू बेबू या हमारा पालतू सरकार फोटो घ्यायचा आपण बरे ना फोटो व्हिडिओ
तो ये था हमारा सुबह का बाइक राइड गोवा से अंबोली घाट तक। अगर आपको ये सफर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि अगली बार हम और भी क्रेजी राइड्स लेकर आने वाले हैं।